अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्ताईन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमाईन व मन तबियहुम बिहसान इला यौमिद्दीन व बाद। قال الله تبارك وتعالى وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا وقال النبي صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه رواه مسلم। تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحده لا شريك له لائق و زیبا ہیں جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر۔ محترم سامعین، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورہ فرقان کی ایک آیت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا ایک ٹکڑا پیش کیا۔ آیت میں قیامت کے ایک عظیم مقدمے کے تعلق سے بات بیان کی گئی ہے۔ یہ قیامت کیا ہے؟ قیامت جس دن کے بارے میں ہر مؤذن روزانہ ہمیں آواز دیتا ہے، حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف، یعنی قیامت کی کامیابی ایسی ہے جو سب سے عظیم ہے، ایک مرتبہ مل جائے چھینی نہیں جا سکتی، اور اگر وہ نہ ملے تو دوبارہ حاصل نہیں کی جا سکتی۔ اسی کامیابی کی طرف ایک مؤذن روزانہ ہمیں آواز دیتا ہے، حی علی الفلاح، آ اس کامیابی کی طرف جو مل جائے تو چھینی نہ جا سکے، اور اگر نہ ملے تو دوبارہ اس کو حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ تو وہ قیامت کے تعلق سے ہے۔ وہاں پر ایک بہت ہی عظیم اور بڑا مقدمہ کھڑا ہوگا، آخری عدالت ہوگی، اس کے بعد کوئی عدالت نہیں ہوگی، اور اس عدالت میں مقدمہ قائم کرنے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے، اور وہ مقدمہ ہوگا اللہ کے کلام قرآن مجید سے متعلق، اور جن کے خلاف یہ مقدمہ دائر کیا جائے گا وہ امت ہوگی، امت محمدیہ۔ اللہ فرماتا ہے وقال الرسول، رسول فرمائیں گے اس دن یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، اے میرے پروردگار، میری امت نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا۔ یہ مقدمہ قیامت کے دن دائر ہوگا، قرآن کے تعلق سے دائر کیا جائے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے، اور امت کے خلاف ہوگا۔ ہم آپ جتنے یہاں پر بیٹھے ہیں، ہر کسی کو اس مقدمے کا سامنا کرنا ہے، کوئی ایسا نہیں ہے جو اس مقدمے سے اپنے آپ کو بچا سکے۔ اگر اس مقدمے سے اپنے آپ کو بچانا ہے، جو آخری عدالت میں پیش کیا جائے گا، اس کے بعد کوئی عدالت قائم نہیں ہوگی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کے لیے ارشاد فرمایا، اقرا القرآن فَإِنَّهُ يَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَفِيعًا لِأَصْحَابِهِ، کہ قرآن کو پڑھو اس لیے کہ یہ اپنے ساتھی کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا یہ صرف اپنے پڑھنے والے کے لیے، بلکہ آپ نے یہ کہا کہ یہ اپنے ساتھی کے لیے، صاحب کے لیے، شفیع بن کر آنے والا ہے اور اس کا مقدمہ لڑے گا۔ قرآن ہمارے حق میں دلیل ہوگا یا تو ہمارے خلاف دلیل ہوگا۔ اگر ہم قرآن مجید کو پڑھنے والے، قرآن کے اوپر عمل کرنے والے، قرآن کی دعوت دینے والے، قرآن کے خلاف اٹھنے والے، اعتراضات کا جواب دینے والے، اگر یہ ہیں تو قرآن ہمارے حق میں مقدمہ لڑے گا،
अल्लाह का ये कलाम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा शफी लिअसहाबिही, ये उसके साथियों के लिए शफी होगा, सिफारिशी होगा, और अगर हमने ऐसा नहीं किया तो हालात के रुख हमारे खिलाफ होंगे। इस कुरान के खिलाफ और इसके ना पढ़ने की वजह से, इस पर ना अमल करने की वजह से मुकदमा हमारे खिलाफ होगा। बताइए क्या हम रसूल के इस मुकदमे से जो कुरान के छोड़ देने के पर कायम किया जाएगा अपने आप को बचा सकते हैं? नहीं बचा सकते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान का साथी बनने का हुक्म दिया कि इसके साथी बन जाओ तो ये तुम्हारा मुकदमा लड़ेगा, तुम्हारा सिफारिशी होगा। कुरान का साथी कौन है? दुनिया में भी हम देखते हैं संगत, एक इंसान दूसरे इंसान का होता है। कुरान जिसका साथी बन जाए, यानी उसको नसीहत करने वाला, उसकी इस्लाह करने वाला, उसके मामलात को सुधारने वाला, उससे बेहतर कोई साथी नहीं हो सकता। इंसानी ज़िंदगी के अंदर भी तो साथी उतने खैरख्वाह नहीं मिल सकते, वो धोखा भी दे सकते हैं, वो हमारे साथ दगाबाजी भी कर सकते हैं, वो उतनी खैरख्वाही नहीं कर सकते जितनी अल्लाह की किताब कुरान मजीद हमारे हक में खैरख्वाही करे। तो इसके साथ ही बनो, और उसी की ताबीर है कुरानी मुसलमान, यानि जिन्होंने कुरान मजीद को पढ़ा, उसके पर अमल किया, उसकी दावत दी और उसी की नशर इशाद की, और इसकी तालीमात या इसके खिलाफ अगर किसी ने कुछ कहने या लिखने की कोशिश की तो उसका दिफा करने का हक अदा किया। तो ये सारी जिम्मेदारियां हैं जो कुरान मजीद से जुड़ने का तकाजा करती हैं। कुरान ने अपने ताल्लुक से जो बातें बयान की, सूरह शुरा की बिल्कुल अखीर आयत आप पढ़िए, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद को रूह से ताबीर किया, वकदालिक ओहैना इलैका रूहम मिन अम्रिना, कि हमने इसी तरह आप की तरफ रूह को भेजा है, रूह की वही की है। मा कुंत तदरी मल किताब वलल ईमान, आपको कुछ पता ही नहीं था कि ईमान क्या चीज़ है, और न किताब के बारे में आपको इल्म था। ये सब कुरान मजीद के नुज़ूल के बाद आपको पता लगा। यहाँ अल्लाह ने कुरान मजीद को रूह से ताबीर किया। ये रूह कौन सी है? जो हमारी ईमानी ज़िंदगी को रोशन करती है। अगर हमने ईमान से अपना रिश्ता काट लिया तो समझ लीजिए कि हम मुर्दा हैं। एक बात किसी दानिशों ने बहुत प्यारी कही कि चीज़ें जब अपना मकाम छोड़ देती हैं, यानि जहाँ से उसे मुंसलिक होना चाहिए, जिस मकाम के पर उन्हें रहना चाहिए, तो फिर उनकी अहमियत और उनकी इज्जत ख़त्म हो जाती है। बहुत सारी मिसालें उसने पेश की कि बाल जब तक ये इंसान के जिस्म के पर अपने मकाम पर होता है, उसको संवारा जाता है, रोज़ाना उसे धुला जाता है, कंघी की जाती है, लेकिन जैसे ही इसको कटिंग किया जाता है तो दामन के पर से बालों को झिड़क दिया जाता है, फेंक दिया जाता है, कोई उसे अपने दामन के पर बर्दाश्त नहीं करता। यही मामला हमारे दांत का है, हमारे जिस्म का, तमाम चीज़ों का है, नाखून का है। जब तक ये अपने मकाम के पर है, अपनी असल के पर कायम है, तब तक उनकी इज्जत होती है, उनका एहतराम बाकी रहता है। लेकिन जब ये अपना मकाम छोड़ देते हैं तो उसके बाद नतीजा क्या होता है? फेंक दिया जाता है। यही मामला दरअसल कौमों का भी है कि जब तक हम अपने आप को कुरान से जोड़कर रखेंगे, कुरानी मुसलमान बनकर रहेंगे, अल्लाह हमें दुनिया में इज्जत अता करेगा। जिसके बारे में हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को नकल किया था कि जब मुस्लिम की रिवायत में के मकाम उस्फान के पर जब ये मक्का के गवर्नर से मुलाकात करते हैं तो कहते हैं कि तुम यहाँ हो तो मक्का की गवर्नरी कौन कर रहा है, कौन उसकी जिम्मेदारी निभा रहा है? तो उन्होंने एक गुलाम के ताल्लुक से कहा कि गुलाम उसको मैंने जिम्मेदारी अता की है, अब्दुर्रहमान इब्ने अब्जा, वो कुरान मजीद का जानकार और कुरान के इल्म का माहिर है। तब हज़रत उमर फारूक नबी करीम हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसी हदीस को पेश किया था कि इन्नल्लाह यरफ़ऊ बिहादल किताबी अक़वामन व यदहू बिआख़रीन,
कि तुम्हारे नबी ने यह बात इरशाद फरमाई है कि अल्लाह इसी किताब के जरिए से कौमों को, लोगों को बुलंदी रिफत अता करेगा, दुनिया में इज्जत अता करेगा, और इसी के तर्क करने की वजह से उन्हें जलील करेगा, उन्हें रुसवा करके रख देगा। जिसे अल्लामा इकबाल ने अपने शेर के अंदर कहा था कि वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर और हम ख़ार हुए तारीख़ क़ुरआन होकर। असहाबे इकराम की ज़िंदगी आप देखिए, क़ुरआन मजीद की चलती फिलती ताबीर थे। क़ुरआन ने असहाबे इकराम के ईमान, उनके मामलात और उनके अमल को यूं ही हमारे लिए दलील और रुसवा नहीं करार दिया कि फ़ैन आमनु बिमिस्ली मा आमनतुम बि फ़क़द इहतदौ, कि तुम्हारा ईमान उसी वक्त मोतबर होगा और हिदायत के पर उसी वक्त तुम तस्लीम किए जाओगे जब तुम्हारा ईमान मिसले सहाबा के ईमान की तरह हो जाए। मिसले सहाबा यानी जिस तरह सहाबा का ईमान है उस तरह तुम्हारा ईमान होना चाहिए। और ईमान सिर्फ जबान का नाम नहीं है, अल ईमान कौल व अमल, जबान से इकरार करने और अमल के जरिए उस चीज़ को साबित करने का नाम है। तो असहाब इकराम के ईमान को कुरान मजीद ने हमारे लिए मेयार करा दिया। क्यों करा दिया? इसलिए कि उन्होंने कुरान के हुक्म की ताबीर अपने आप को बनाया था। चाहे सदकात की बात लीजिए, इबादात की बात लीजिए, नफ्सों की कुर्बानी की बात दीजिए, ईसार, हमदर्दी, सारी चीज़, किस चीज़ को आपको लेना चाहिए, कुरान का हुक्म नाजिल होता, असहाब इकराम अपने आप को, अपने किरदार को, अपने मामलात को उसके मुताबिक ढाला करते। कुरान की आयत नाजिल हुई, ला तनालुल बिर्रा हत्ता तुन्फिकु मिम्मा तुहिब्बुन, के तुम हरगिज नेकी को नहीं पहुंच सकते जब तक के अपनी पसंदीदा महबूब तरीन चीज़ों को अल्लाह की राह में खर्च ना करो। जैसी एक सहाबी ने सुना, कहा कि अल्लाह के रसूल, अल्लाह हमसे मुतालबा करता है कि महबूब तरीन चीज़ों को अल्लाह की राह में खर्च करना चाहिए। बैरहा नामी बाग जो कि मस्जिद नबी के करीब था, 600 खजूरों के बागात के पर मुश्तमिल, कहा कि ये मेरा सबसे महबूब तरीन प्यारा माल है, मैं इसे अल्लाह तबारक व तआला की रजा के लिए, क्योंकि कुरान ने मुतालबा किया मिम्मा तुहिब्बुन, उन चीज़ों में से जिन्हें तुम महबूब रखते हो खर्च करो, तो मैं अपनी महबूब तरीन चीज़ को अल्लाह की राह में खर्च कर रहा हूँ, ये कि अल्लाह मुझको इसका सिला आखरत में देगा, जन्नत में अता फरमाएगा। महबूब तरीन चीज़ें, ये नहीं कि जो चीज़ें हमारे लिए काबिल इस्तेमाल नहीं हैं हम उन चीज़ों को लाकर अल्लाह की राह में सदका खैरात करें। जन्नत जैसी अजीम, और जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अला इन सिलातल्लाहि गालिया, अल्लाह का सामान यानि जन्नत बहुत कीमती है, बहुत महंगा है, नादिर व नायाब है। हम उसे ख़रीदने के लिए चले हैं और उसके लिए चाहते हैं कि घटिया तरीन चीज़ों की बुनियाद के पर हासिल किया जाए, नहीं। तो सहाबा जैसे ही कुरान मजीद का हुक्म नाजिल होता, अपने किरदार, अपने मामलात को उसके मुताबिक ढाल लिया करते थे, सबसे महबूब तरीन माल को अल्लाह के हुक्म के नाजिल होने के बाद अल्लाह की राह में खर्च कर दिया। अगर यही जज्बा मुसलमानों के अंदर पैदा हो जाए जो असहाबे इकराम के अंदर था, तो सोचिए क्या हमारी ज़िंदगी के अंदर हमारे मामलात की इस्लाह नहीं हो सकती? वो बहारें, वो खुशहालियाँ जो असहाबे इकराम के मुआशरे का हिस्सा थी, क्या वो हमारे मुआशरे के अंदर, हमारे दरमियान नहीं आ सकती? वो अपनी ज़ात के पर दूसरों को तरजीह देना जानते थे। कुरान जब इसकी आयतें नाजिल होती तो सहाबा किराम का किरदार उसके मुताबिक बन जाता, या कुरान मजीद सहाबा के किरदार की तारीफ में नाजिल होता। एक सहाबी हजरत अबू तलहा अंसारी रदी अल्लाह ताला, जिनके किरदार की तारीफ में अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद की आयत को नाजिल किया, वयुसिरून अला अनफुसिहिम वलौ काना बिहिम खसासा, कि वह अपनी ज़ात के पर दूसरों को तरजीह देते हैं गरचे वो ज़्यादा मुस्तहिक होते हैं, ज़रूरतमंद खुद ज़्यादा होते हैं, लेकिन अल्लाह ने उनके दिलों को इतना नर्म बनाया कि अपनी ज़ात के पर दूसरों को तरजीह दिया करते हैं। उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहमान को अपने घर में लाकर खाना खिलाया, खुद भूखे रहे, अपने बी बच्चों को भूखा रखा। अब यहाँ एक मिसाज बहुत अलग है असहाब इकराम का और हमारा। सहाबा नेकियां छुपाया करते थे,
और अपनी गलतियों और अपने गुनाहों को जाहिर करके दुनिया में पाक और साफ होने की कोशिश करते, जबकि हम अपने गुनाहों को छुपाने वाले और अपनी नेकियों को जाहिर करने वाले हैं, सहाबा के मिजाज के बिल्कुल खिलाफ काम करने वाले। वो अपनी नेकियों को छुपाने वाले, हम अपनी नेकियों को, अल्लाह बेहतर जानता है वो नेकियां हैं भी कि नहीं हैं जो हम अपने एतबार से समझते हैं कि हाँ ये नेकी है, इसलिए कि जिसमें रूनमाई, रियाकारी, शोहरत नुमाई, लोगों को दिखाने का जज्बा पैदा हो गया तो वो नेकी कहाँ रही, वो अब नेकी नहीं रह गई। उसने नेकी के पूरे अमल के पर, इखलास और इलाहियत के पर पानी फेर दिया है, अब वो नेकी भी नहीं रह गई है। लेकिन हम उसे लोगों के दरमियान आया करते हैं, बताने की कोशिश करते हैं। और ये चीज़ तो सोशल मीडिया के पर भी हमें नज़र आती है कि कहीं किसी गरीब को 150 दे रहे हैं तो सेल्फी ली जा रही है, फोटोज़ ले लिया जा रहे हैं कि देखो हम ये नेकी का काम कर रहे हैं। अपनी नेकियों का इजहार करने वाले, गुनाहों के पर पर्दा डालने वाले सहाबा अपनी नेकियों को इतनी बड़ी बड़ी, जिसे कुरान मजीद ने उजागर किया, उसे छुपाने वाले और अपने बड़े बड़े, जिन गुनाहों के बारे में सिवाय अल्लाह और उनके कोई नहीं जानता था, उसको जाहिर करने वाले, ये अल्लाह का खौफ तकवा की सबसे बड़ी मिसाल और दलील है कि उनके दिलों में अल्लाह का खौफ कितना ज़्यादा था। इशार और तरजीह, क़ुरान मजीद ने जिसकी तारीफ बयान की, वही सिरून आला अनफुसी मलौका नबीम खसासा, कि वह अपनी ज़ात के पर दूसरों को तरजीह देते हैं हालांकि वो खुद ज़्यादा ज़रूरतमंद होते हैं, मुस्तहिक होते हैं। ये हमारे समाज और माशरे के लिए बहुत ज़रूरी है, ये रस्सा कशी, खींचा तानी, दूसरों से ज़्यादा अपने हक के लिए कोशिश करना और दूसरों के मफाद के बजाय अपने मफाद के हक में सोचना और उसके लिए कोशा रहना, कोशिशें करना, ये दरअसल असहाबे किराम का मिजाज नहीं है और ना ही कुरान की तालीम है। कुरान ने उन लोगों की तारीफ बयान की जो अपनी ज़ात के पर दूसरों को तरजीह दिया करते हैं, ये नहीं कि जो दूसरों के हक को या दूसरों के फ़ायदे की चीज़ों को अपने हक में इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। ये माशरे के लिए बहुत अहम होता है, जहाँ खुदगर्जी होगी, अपने मफाद के लिए और अपने फ़ायदे के लिए सोचने का जज्बा होगा, मफाद परस्ती होगी, वो समाज और माशरा कभी उखूवत और भाईचारे की मिसाल नहीं बन सकता। असहाबे इकराम का जज्बा देखिए, एक मिसाल बहुत प्यारी, हर जगह चीज़ आपको नज़र आएगी असहाबे इकराम की ज़िंदगी के अंदर, जिन्होंने कुरान की तालीम के मुताबिक अपनी ज़िंदगियों को ढाल लिया था। कुरान ने जिनके आमाल की, जिनके मामलात की तारीफ बयान की, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला के ताल्लुक से इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने एक रिवायत नकल की, वो ख़ुद बयान करती है कि एक मिस्कीन भिखारन औरत मेरे पास आई, उसके गोद में दो बच्चियाँ थीं और इंतहाई शदीद भूखी थी। जब उसने मेरे घर के पर, मेरी चौखट के पर आकर कुछ मांगा, घर में तीन खजूर थी, मैंने तीनों खजूरें उठाई और उस भिखारन के हवाले कर दी। ये पहली कुर्बानी, तीन खजूर घर में थी। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी ज़ात के पर उस भिखारन को तरजीह दी और तीनों के तीनों खजूर उठाकर उसके हवाले कर दी, एक मांगने वाली के हवाले कर दिया। पहली कुर्बानी, पहली तरजीह। उसके बाद उस माँ ने जो शदीद भूखी थी, बच्चियाँ ज़्यादा भूखी थीं, दोनों बच्चियों को एक एक खजूर दिया और एक खजूर खुद खाना चाहती थी। बच्चियाँ बहुत भूखी थीं, बच्चियों ने फौरी तौर के पर भूख की शिद्दत की वजह से अपनी अपनी खजूरें खा ली और उसके बाद माँ से उस एक खजूर का भी मुतालबा कर लिया जिसे माँ खाना चाहती थी। माँ माँ होती है और बच्चियों को क्या बता के माँ भी भूखी है, उसे भी खाने की ज़रूरत है, और शदीद भूख के आलम में वो मांगने के लिए निकली हुई थी। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला ने बयान करती है, फशक्कति तमरत अल्लती कानत तुरीद अन ताकुलह, उस भिखारन ने उस एक खजूर को दो हिस्सों में तकसीम किया जिसे वो खुद खाना चाहती थी और दोनों एक खजूर के दो टुकड़े करने के बाद दोनों को एक एक टुकड़ा दे दिया। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला ने कहती हैं कि फाजा बनी शानुहा, मुझे उसका ये अमल ताज्जुब में डाल दिया कि एक माँ जो इतनी शदीद भूखी थी, अपनी ममता और अपने माँ के जज्बे के तहत उसने बच्चियों के दरमियान दो एक खजूर के दो हिस्से करके तकसीम कर दिया, खुद नहीं खाई, वो तो चली गई
ये दूसरी कुर्बानी थी जो एक माँ ने अपनी बच्चियों के लिए दी। ईसार और कुर्बानी इसी को कहा जाता है। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ़ लाए तो मैंने इस वाक़े का तस्करा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्ना अल्लाह कद औजब लहा बिहल जन्ना औ आतकहा बिहा मिनन नार। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला कमेंट से, ये अदालत नबी का फैसला। अल्लाह जज्बात को देखता है। उस एक खजूर को अपनी दोनों बच्चियों के दरमियान तकसीम करने की वजह से अल्लाह ने उसे जन्नत के लिए वाजिब करा दिया या उसे जहन्नम से निजात दे दी। इन अल्लाह कद आतक औजब लहा बिहल जन्ना, इस अमल की बुनियाद पर अल्लाह ने उसके लिए जन्नत को वाजिब करा दिया या उसे जहन्नम से निजात दी। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला है। एक माँ के जज्बे के सामने उसकी ममता के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला किया। ये फैसला ईसार और कुर्बानी की बुनियाद के पर था। तरजीहात, दूसरों को अपनी ज़ात के पर तरजीह देना सीखिए। अगर हम खींचा तानी रस्सा कशी की ज़िंदगी गुजारेंगे उसमें हसद पैदा होगा, बुग्ज पैदा होगा, नफ़रतें परवान चढ़ेगी, मोहब्बत कभी परवान नहीं चढ़ सकती। अगर हम ये चाहते हैं कि हमारा मुआशरा कुरानी मुआशरा बने उसके लिए इस आयत की ताबीर बनना होगा। وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ। हमारे कितने इख्तलाफात, चाहे वो घरेलू हों, भाई भाई के हों, बहनों के हों, रिश्तेदारों के या किसी पड़ोसी के, क्यों है? उसकी बुनियादी वजह यह है कि हम दरअसल अपने मफाद के लिए ज़्यादा सोच रहे हैं। जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी कहा कि ईसार और कुर्बानी अपने हक से ज़्यादा अगर कोई मुतालबा करे तो दे दो, कुर्बानी दे दो उसके लिए, ये तुम्हारे लिए ज़्यादा बेहतर है। अबू दाऊद की जो रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन लोगों के बारे में जो मिसाल बयान की, जिन लोगों के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया कि मैं ज़ामिन हूँ, बिबैतिन फी रबदिल जन्ना लिमन तरकल मिरा व इन काना मुहिक्का, जन्नत के अतराफ़ के इलाकों में एक घर का मैं ज़मानत देता हूँ, गारंटी देता हूँ कि शख्स के लिए, लिमन तरकल मिरा व इन काना मुहिक्का, जो हक के पर होते हुए भी झगड़ा छोड़ देता है, अपने हक से दस्तबरदार हो जाता है। ये आम मामलात के अंदर, हुकूकुल इबाद के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरजीह का, ईसार का हुक्म दिया, जिसको कुरान मजीद ने कहा वयुसिरूना अला अनफुसिहिम, अपनी ज़ात के पर दूसरों को तरजीह देते हैं। ये हमारे मुआशरे की मोहब्बत और उख़ुव्वत को कायम करने के लिए बहुत ज़रूरी है, रिश्तेदारियों को मजबूत करने के लिए, इस्तवार करने के लिए, हर जगह के पर यह नुस्खा हमारे लिए इंतहाई मुफीद है। कुरान ने जिसकी तारीफ बयान की कि वो तरजीह देते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसके हक में ज़मानत ली कि अना ज़ईमुन बिबैतिन फी रबदिल जन्ना लिमन तरकल मिरा व इन काना मुहिक्का, उस शख्स के लिए जो हक के पर होते हुए झगड़ा छोड़ देता है, अपने हक से दस्तबरदारी इख्तियार कर लेता है, उसके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत के अतराफ़ में घर की ज़मानत दी। ये नबी की गारंटी है, नबी की ज़मानत है, तय है, ये मिलना तय है, इसमें कोई दो राय नहीं। तो ये कुरानी मुसलमान की एक मिसाल थी जो मैंने आपके सामने पेश की। तरजीहात, अपनी ज़ात के पर दूसरों को तरजीह देना, अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक अपनी मनपसंदी, अपनी मनपसंद और जो चीज़ें उन्हें महबूब हैं उन चीज़ों को अल्लाह की राह में उसकी रज़ा के लिए और आखरत की कामयाबी के लिए खर्च कर देना, इंसान के लिए अपने नफ्सों की कुर्बानी देना जो उसके मिजाज के ख़िलाफ़ हो, बड़ा मुश्किल होता है। और ख़ास तौर से जहाँ मामला इज़्ज़त नफ्स का हो वो तो और दुश्वार होता है। लेकिन क़ुरान मजीद ने जब सहाबा किराम से इन चीज़ों का मुतालबा किया तो उन्होंने उन मुतालबात को भी पूरा किया, अपने नफ्सों की, अपनी अना की कुर्बानी दी। कुरान के आगे कभी अपने आप को नहीं लेकर गए, हमेशा कुरान को फॉलो किया, कुरान के मुताबिक चलने की कोशिश की। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला का वाक़िया कितना संगीन मामला था कि जब हज़रत आयशा सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला, जो सिर्फ हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला की बेटी नहीं बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चहीती बीवी उम्महातुल मोमिनीन में से एक मोमिनों की माँ है, जिनके पर मुनाफिकीन ने साजिशी अंदाज में इंतहाई संगीन इल्ज़ाम लगाया
अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी बरात के लिए, उनकी पाकदामी और उनकी सदाकत के लिए कुरान मजीद की आयतों को सूरह नूर के अंदर नाजिल किया। मामला ये था मुनाफिकीन के साथ रहते हुए और उन लोगों की संगत का असर पड़ गया। हज़रत मिस्ता बिन उसासा रदी अल्लाह तआला अन्हु, जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु के खालाजाद भाई थे, रिश्तेदारी के अलावा एक चीज़ और भी थी कि चूँकि ये नादार थे और गरीब थे, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु उनके अखराजात के ज़िम्मेदार भी थे। ये दोहरी फजीलत थी, दोहरी अहमियत थी, एक तो ये कि रिश्तेदार और दूसरे ये कि अखराजात के ज़िम्मेदार। वो भी मुनाफिकीन के साथ मिलकर हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह तआला अन्हा के पर इल्ज़ाम लगाने में शामिल हो गए। कुरान मजीद की आयत के नाजिल होने के बाद जब इनके पास कोई सबूत था ही नहीं तो इन लोगों को 80-80 कोड़े मारे गए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने कसम खाई कि आज के बाद मैं मिस्ता बिन उसासा को एक रुपये खर्च के लिए नहीं दूंगा। किस बाप को सदमा नहीं पहुंचेगा, किस बाप को कि के नफ्स के पर यह चीज़ गिरान नहीं गुजरेगी कि उसकी बेटी के पर, सिर्फ उसकी बेटी नहीं बल्कि नबी की बीवी के पर इल्ज़ाम लगाया जाए और वो बर्दाश्त करे। रिश्तेदार हो जिसके पर एहसानात हो वो ये काम करे, कैसे बर्दाश्त करे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने भी उसी जज्बे के तहत कह दिया था कि मैं मिस्ता बिन उसासा के ऊपर एक रुपये भी खर्च नहीं करूँगा। कुरान मजीद को सिद्दीक की अदा पसंद नहीं आई, कितने प्यारे अंदाज में कहा, वला यातलि उलुल फजल मिनकुम वस्सा अय्युतु उलिल कुरबा वल मसाकीन वल मुहाजिरीन फी सबीलिल्लाह, कि अल्लाह ने जिन लोगों को नवाजा है कहा कि जो तुम दे रहे हो वो अल्लाह की अता है, अल्लाह ने तुमको दिया है तो तुम किसी को दे रहे हो, शुक्र अदा करो कि अल्लाह ने तुमको देने वाला बनाया है, लेने वाला नहीं बनाया। वला यातलि उलुल फजल मिनकुम वस्सा, कि अल्लाह ने जिन लोगों को ज़रूरत से ज़्यादा अता किया, कुशादगी अता की, कि वो अपने करीबी रिश्तेदार मिस्कीन या किसी ज़रूरतमंद मुहाजिर को देने से अपने आप को रोक ले, कसमें खाने लग जाए, नहीं कसम खाना चाहिए। कुरान का फल याफू अलयसबहु, माफ़ करो, दरगुजर करो। अला तुहिब्बुन अन यग़फिरल्लाहु लकुम, क्या तुम ये नहीं पसंद करते कि अल्लाह तुम्हें बख्श दे, तुम्हारे गुनाहों की मग़फ़रत करे। कितना प्यारा अंदाज कुरान मजीद का। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला ने जैसे ही ये आयत सुनी कि कुरान मुझसे मुखातब है, वो मेरे एक मामले के पर मुझे मेरी इस्लाह कर रहा है, फौरी तौर के पर उन्होंने अपनी कसम को तोड़ दिया, जो कसम उन्होंने खाई थी कि अल्लाह की कसम आज के बाद मैं मिस्ता बिन उसासा को कुछ नहीं दूंगा, अपनी कसम तोड़ दी, कफ़ारा अदा किया और पहले से कहीं ज़्यादा उसके पर खर्च करने लग गए। ये है कुरानी मुसलमान, अपने नफ्सों की कुर्बानी देने वाले। कुरान ने मुतालबा किया कि तुम अपनी कस्में तोड़ दो, तोड़ दिया, ऐसी कस्में नहीं खाना चाहिए, नहीं खाई, माफ़ करने का हुक्म दिया, माफ़ किया, दरगुजर करने का हुक्म दिया, पहले से ज़्यादा देने लग गए, कहा कि अल्लाह मैं तेरी मफ़रत का कहीं ज़्यादा मुस्तहिक हूँ, मैं चाहता हूँ कि तू मुझे बख्श दे, मेरे पर रहम फरमा। ये कुरानी मुसलमान थे, अपने नफ्सों को तरजीह, अपने नफ्सों की कुर्बानी दी, कुरान के आगे कभी नहीं गए। अब आप ये बताइए कुरान मजीद की कितनी आयतें, कितने अहकामात हमारे सामने आते हैं, क्या हम भी कुरान के हुक्म के मुताबिक अपने आप को ढाल लें और उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को संवारने की कोशिश करते हैं? ये गौर करने की ज़रूरत है। ये मिसालें मैंने आपके सामने पेश की, ये मुकदमात होंगे, अगर हम इन मुकदमात से बचना चाहते हैं कि रसूल हमारे ख़िलाफ़ कोई मुकदमा दायर ना करे, तो फिर ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम अपने आप को कुरान के कहे के मुताबिक, चाहे कुरान कहे कि अकीमु सला तो नमाज के पाबंद बन जाओ, आतुज़्ज़का ज़कात के पाबंद बन जाओ, जो चीज़ कुरान हमसे मुतालबा करे हम उसके मुताबिक अपने आप को संवार दें, तो नतीजा क्या होगा? शफ़ी अलियसाबी, कुरान के साथी बन जाओ, उसके नतीजे में अल्लाह तबारक व तआला इस कुरान को हमारा सिफारिशी बनाएगा, ये हमारे हक में मुकदमा लड़ेगा, हमारे खिलाफ मुकदमा नहीं लड़ेगा। कुरान कसौटी है, कुरान मेयार है, इसके पर हम अपने ईमान को, अपने मामलात को जांच सकते हैं। मैं एक वाक़े की रोशनी में अपनी बात को मुकम्मल कर देता हूँ। हज़रत अहनब बिन कैस रदी अल्लाह तआला अन्हु का बहुत प्यारा वाक़या, जब इन्होंने एक मरतबा कुरान मजीद नमाज ऐशा में इमाम साहब के पीछे सुना, सूरह अंबिया की इब्तदाई आयत,
لقد انزلنا اليكم كتابا فيه ذكركم افلا تعقلون, کہ ہم نے تمہاری طرف ایک ایسی کتاب کو نازل کیا جس میں تمہارا تذکرہ ہے, تمہارے بارے میں تذکرہ کیا گیا ہے, کیا تم غور نہیں کرتے, سوچتے نہیں؟ نماز میں قرآن غور سے سننا چاہیے. اسی کا نتیجہ ہے کہ انہوں نے نماز میں قرآن مجید کو سنا تو سننے کے بعد غور کر رہے تھے کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ قرآن میں میرا تذکرہ ہے. نماز ادا کرنے کے بعد گھر آئے, قرآن مجید کو لے کر پڑھنا شروع کیا کہ دیکھوں میں قرآن کی کس مقام کے پر, کس جگہ کے پر اپنے آپ کو پاتا ہوں, اس کسوٹی کے پر, اس معیار کے پر اپنے آپ کو جانچنے کی کوشش کی. انہوں نے قرآن مجید کی ان آیات کو پڑھا, ان للمتقین مفازا, جو متقیوں کے بارے میں تھی کہ ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم, کہ متقیوں کے لیے اللہ کے پاس جنت کی نعمتیں ہیں, جنت کے باغات ہیں, کامیابی متقیوں کے لیے ہے. جہاں جہاں متقیوں کا تذکرہ تھا اسے پڑھا, لیکن انہوں نے کہا صحابہ عمل کے کرنے کے بعد, کوششوں کے کرنے کے باوجود بھی فکر مند رہا کرتے تھے, وہ اپنے آپ کو بہت اونچے معیار کے پر نہیں سمجھتے تھے, حالانکہ قرآن نے ان کو کہا کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی, وہ اللہ سے راضی, اس کے باوجود بھی انہوں نے اپنے آپ کو کبھی خوش فہمی کے اندر نہیں رکھا, ہمیشہ محتاط رہے. تو انہوں نے کہا کہ میں اتنے نیک اور پارسا لوگوں میں نہیں شامل ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اتنے کامیاب ترین بندوں میں میرا شمار ہو. اس کے بعد جب جہنمیوں کے بارے میں تذکرہ پڑھا کہ ان المجرمین فی ضلال وسعر, کہ جہنمیوں کو دہکتی بھی آگ کے اندر داخل کیا جائے گا مجرمین کو, تو کہا کہ میں اتنا گیا گزرا بھی نہیں ہوں کہ میرا پروردگار مجھے ان مجرمین کے ساتھ شامل کرے. پڑھتے پڑھتے قرآن مجید کی آیت سورہ توبہ کے پر پہنچے. قرآن نے جن کے بارے میں کہا اعترفوا بذنوبہم, کہ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں کہ ہاں پروردگار انسان ہونے کی بنیاد کے پر ہم نے یہ خطا کی, غلطی کی. خلطوا عملا صالحا واخر سیئا, وہ اپنے نیک عمل کے ساتھ کچھ برائیاں, کچھ غلطیاں بھی کر جاتے ہیں, لیکن اللہ نے ان لوگوں کے بارے میں کہا اصل اللہ یتوب علیہم, ممکن ہے اور قریب ہے کہ اللہ ان کی توبہ کو قبول فرمائے, ان کے پر رحم فرمائے. انہوں نے کہا کہ میں نے قرآن مجید کے اندر اپنے آپ کو پا لیا, میں وہ ہوں جو نیک عمل کرتا ہوں, لیکن انسان ہونے کی وجہ سے مجھ سے غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں, گناہ بھی سرزد ہو جاتے ہیں, کوششوں کے باوجود کوشش کرتا ہوں کہ بچ جاؤں لیکن بچ نہیں پاتا, لیکن میں امید رکھتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے توبہ کی توفیق دے رہا ہے, اللہ مجھے بخش دے گا, میرے گناہوں کو بخش دے گا اور میری توبہ کو قبول فرمائے گا. کہا کہ میں قرآن کے اس مقام کے پر ہوں. قرآن کو اس انداز سے پڑھنے کی کوشش کیجیے, قرآن پر تدبر, غور فکر کرنا. افلا تدبرون القرآن, خود کہتا ہے کہ کیا وہ قرآن کے پر غور نہیں کرتے؟ غور کرنے کی کتاب ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کلام کو اتنے اہتمام کے ساتھ انسان کو انسانیت کے جامع میں لانے کے لیے نازل کیا ہے کہ ایک انسان انسانیت کی معراج کے پر پہنچ جائے. یہ قرآن ہمارے لیے نازل ہوا ہے, ہدل للناس, دنیا کے سارے انسانوں کے لیے, ہمارے لیے بھی, دنیا کے تمام انسانوں کے لیے بھی, کوئی اس سے باہر نہیں ہے. تو ہم اپنے آپ کو قرآنی مسلمان بنانے کی کوشش کریں. اس کے بعد دیکھیے کہ یہ معاشرہ جہاں قرآن کا راج ہوگا, جہاں قرآن کا رواج ہوگا, جہاں قرآن کی تعلیمات عام ہوگی, وہ کتنا بہتر ہوگا. آپ اس کے ساتھی بنیے, قرآنی مسلمان جو قرآن کا ساتھی ہو, قرآن جو کہتا ہے اس کے مطابق چلتا ہے, قرآن جس سے منع کر دیتا ہے اس سے باز آ جاتا ہے. ایسا مسلم معاشرہ اللہ کو مطلوب ہے, اور یہی معاشرہ دراصل اصحاب کرام کا تھا, یہی ہمارے لیے معیار ہے, اور اسی معیار کے پر چلنے کے بعد انشاءاللہ ہماری دنیا اور ہماری آخرت دونوں کامیاب ہوگی. اللہ ہمیں دنیا میں بھی عزت عطا کرے گا اور انشاءاللہ ہماری آخرت بھی کامیاب ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے پروردگار ہمیں قرآن کے کہے کے مطابق چلنے کی توفیق دے, قرآن جن چیزوں سے منع کر دے ان چیزوں سے باز آ جانے اور اس چیز سے اپنے آپ کو بچانے کی توفیق عنایت فرما. جس طرح صحابہ نے قرآن کے حکم کی تعبیر اپنے معاملات کی بنائی تھی, پروردگار تو بھی ہمارے معاملات کو قرآن کی تعبیر, اس کی تفسیر اور اس کے مطابق چلنے کی ہم کو توفیق دے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.